आप लोगों ने कई कार में नोटिस किया होगा कि इसमें बहुत ज़्यादा नॉइज़ आता है कार को स्टार्ट करने के बाद। वो नॉइज़ होती किस चीज़ की है? आपने नोटिस किया होगा कि जैसे ही क्लच पैडल दबाते हैं तो वो नॉइज़ बंद हो जाती है, पर क्लच पैडल छोड़ते हैं तो उसमें वो लगातार नॉइज़ आ रही होती है। वो नॉइज़ आती है, यहाँ पे ये देख रहे हैं गियर बॉक्स लगा हुआ है। गियर बॉक्स में लगे हुए होते हैं क्लच प्लेट, और क्लच प्लेट के ऊपर लगा होता है प्रेशर प्लेट। प्रेशर प्लेट के ऊपर लगा होता है एक बेयरिंग। तो जैसे ही हम लोग क्लच प्लेट दबाते हैं वो बेयरिंग स्टेबल हो जाता है, वो दब जाता है, और जैसे ही क्लच पैडल छोड़ते हैं वो बेयरिंग घूमना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से वो नॉइज़ आता है। तो अगर आपके कार में भी ऐसे कुछ नॉइज़ आ रहा है तो आपको ज़रूरी है कि वो कार आप चेक कराएं, और चेक कराने के बाद अगर उसमें आपका बेयरिंग ख़राब है तो बेयरिंग को चेंज कराएं, वो आवाज़ आनी उसमें बंद हो जाएगी।